बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से हूँ। जैसा कि आपको पता है मौसम चेंज हो रहा है और हर तरफ खांसी ज़ुकाम सब जगह फैला हुआ है, तो हमारे घर में भी कुछ यूँ ही है। उसके लिए मैं आज कहवा बना रही हूँ, तो सोचा आपके साथ भी शेयर करती हूँ कि मैंने पतीला ले लिया है, इसमें 3 कप पानी डाल दिया है और ये मैं अदरक, लहसुन, गरम मसाले हैं। गरम मसाले में मैंने लिए हैं 2 दालचीनी और 3 से 4 काली मिर्च हैं और लौंग हैं। ये सब चीज़ें मैंने डाल दी हैं। फ्लेम मैंने लो की हुई है और साथ में मैं जो है इसमें अब डालती हूँ ब्लैक टी डाल रही हूँ इसमें चुटकी भर, 1 टेबल स्पून शुगर और अब मैं ग्रीन टी डाल रही हूँ। मेरे पास टी बैग है, अगर आप दूसरी यूज़ करते हैं तो वो डाल दें और लो फ्लेम पे अब मैं इसको पकाऊंगी। बहुत ही मुफीद ये कहवा है नज़ला खांसी के लिए, तो आपको भी अगर है नज़ला खांसी तो आप ये बनाएं और फौरी आराम पाएं। तो ये देखिए कहवा तैयार है। 3 कप मैंने पानी लिया था और बिल्कुल लो फ्लेम पे इसको मैं पकाती रही हूँ। 1.5 कप इसका रह गया है। फ्लेम ऑफ करती हूँ और अब मैं इसको कप में डालती हूँ। माशाल्लाह से देखिए जी कहवा तैयार है और अब मैं गरम गरम इसको पीऊँगी ताकि मुझे फ़ौरी आराम मिले। नज़ला लगा हुआ है। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी। ओके, अल्लाह हाफिज़। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखिएगा।